दोस्तों ये हज़रत अली का फरमान है, जब किसी इंसान का वक्त बदलने वाला होता है या किसी का अच्छा वक्त आने वाला होता है तो 5 निशानियां अल्लाह ज़ाहिर करता है। सबसे पहली निशानी, उस शख्स की रोज़ाना सुबह फजर के वक्त में रात के तीसरे पहर में आँख खुलना शुरू हो जाएगी। दूसरी चीज़, उस शख्स को बिना किसी के समझाए दीन की समझ आना शुरू हो जाएगी, वो दीन की तरफ रुजू करेगा। और तीसरी चीज़, वो शख्स जिसका अच्छा वक्त शुरू होने वाला होगा, वक्त बदलने वाला होगा, उसको अल्लाह आजमाइश में ज़रूर डालेगा, यानी आजमाइश, उसका टेस्ट अल्लाह ज़रूर लेगा। तीसरी चीज़, उसके चेहरे पर जो है कुदरती नूर, रौनक आना शुरू हो